हेलो फ्रेंड, मेरा नाम सूरज और स्वागत है आप सभी को मेरे यूट्यूब चैनल में। तो दोस्तों, अक्सर आप देखते हैं किसी का नंबर डायल करते हैं तो डायल पैड से टू टू की आवाज़ आती है। इसको कैसे चेंज करेंगे? तो इसको चेंज करने के लिए सिंपल सा ट्रिक है। अगर मेरा वीडियो ये लास्ट तक देख लेते हैं तो आपको इसमें चेंज करने में कोई सा दिक्कत नहीं होगा। तो दोस्तों, अगर ये वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा।